नमस्कार दोस्तों, मैं विनोद कैनी मैजिक केयर इलेक्ट्रॉनिक्स चैनल की तरफ से आप सभी का स्वागत करता हूँ। सिल्वर प्ले बटन आपने ही मुझे लाके दिया है, अभी गोल्ड प्ले का इंतजार है। जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ऑन पे रखिए। आज के वीडियो में हम देखेंगे सोनी का ये टीवी मेरे पास 32 इंच का आया हुआ है, जो कि साउंड प्रॉब्लम में इससे पहले भी मैंने साउंड प्रॉब्लम की वीडियो 2 दिन पहले डाली थी। अभी एक और मॉडल है जिसमें साउंड की प्रॉब्लम आई है मेरे पास। इसका मॉडल नंबर है KLV-32R202F। कट करके आवाज़ आ रही है। इनपुट हमें देना है राइट, लेफ़्ट और ग्राउंड, ठीक है। और 5 वोल्ट और ग्राउंड हमने 5 वोल्ट यहाँ चेक किया, यहाँ पर सोल्डर कर देंगे तो 5 वोल्ट हमारे यहाँ से यहाँ जंप करेंगे, ठीक है। तो ये कनेक्शन करके मैं बताता हूँ आपको। यहाँ पर 5 वोल्ट देख रहे हैं तो 5 वोल्ट ओके है। ऑडियो क्लिप देख लेंगे ये दोनों इनपुट पे। यहाँ पे अब मैं बता देता हूँ आपको, ये ग्राउंड है और ये लेफ़्ट इनपुट और ये राइट इनपुट। तो हमने यहाँ पर अकॉर्डिंगली लगा दिया है, लेफ़्ट राइट 5 वोल्ट ग्राउंड दिया है, ओके। और हमने स्पीकर की तार सीधी यहाँ जॉइंट कर दी है। तो आवाज़ सुन लेते हैं, इसकी आवाज़ कैसी आ रही है।